एक घना जंगल था जहां पेड़ों की डालियों पर न जाने कितनी चिड़ियां अपना जीवन बिताती थीं। उसी जंगल के एक पुराने बरगद के पेड़ पर दो प्यारी चिड़ियां, चंपा और चमेली, रहती थीं। वे बचपन से ही साथ थीं और एक दूसरे की सबसे अच्छी दोस्त भी। उनका घोंसला सुंदर, सुरक्षित और प्यार से भरा हुआ था। चंपा थोड़ी समझदार और गंभीर थी, जबकि चमेली चंचल और बातूनी। दोनों मिलकर खाना ढूंढतीं, घोंसला सजातीं और साथ बैठकर गाना गातीं। उनका जीवन सुखमय चल रहा था। एक दिन चमेली को ख्याल आया कि क्यों न वे दोनों कुछ अलग करें, जैसे कि नया घोंसला बनाएं और वहां कुछ सब्जियां उगाएं ताकि बारिश में खाना ढूंढने की दिक्कत न हो। चंपा को यह विचार अच्छा तो लगा, लेकिन उसे डर था कि क्या वे दोनों मिलकर यह कर पाएंगी। फिर भी दोनों ने मिलकर काम शुरू किया। पास के तालाब से पानी लाती, छोटी छोटी टहनियों से बाड़ा बनाती और घोंसले के पास जमीन साफ करके बीज बोती। चमेली बहुत उत्साहित थी, जबकि चंपा हर काम को सोच समझ कर करती। धीरे धीरे उनके बीज अंकुर बनकर उगने लगे। दोनों ने मिलकर उन पौधों की देखभाल की। कई दिनों की मेहनत के बाद घोंसले के पास छोटी सी बगिया बन गई, जिसमें टमाटर, हरा धनिया और कुछ छोटे छोटे फल लगने लगे। अब उनका जीवन और भी सुंदर हो गया था। आस पास की चिड़ियां भी उनकी तारीफ करती कि कैसे उन्होंने अपने छोटे से घर को मेहनत और समझदारी से एक सुंदर बगिया में बदल दिया। लेकिन जैसे ही बरसात आई, तेज हवाओं और बारिश ने उनके घोंसले और बगिया को नुकसान पहुंचाया। घोंसले की कुछ टहनियां टूट गईं और पौधे बह गए। चमेली उदास हो गई और बोली, हमारी मेहनत बेकार चली गई। चंपा ने मुस्कुराते हुए कहा, नहीं चमेली, मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। हम फिर से कोशिश करेंगे, लेकिन इस बार और बेहतर तरीके से। हमने पहले जो सीखा वही हमें अब और मजबूत बनाएगा। फिर दोनों ने मिलकर घोंसला फिर से ठीक किया और बगिया भी दोबारा सजाई। इस बार उन्होंने पौधों को बांधकर सुरक्षित किया और घोंसले को मजबूत बनाया। कुछ ही हफ्तों में उनका घर फिर से हरा भरा और सुरक्षित बन गया। इस अनुभव ने उन्हें सिखाया कि जीवन में चाहे कितनी भी परेशानियां आए, साथ रहकर और मेहनत से हर मुश्किल को पार किया जा सकता है। चंपा और चमेली अब सिर्फ अच्छी दोस्त नहीं, बल्कि एक दूसरे की ताकत बन चुकी थी। उनका छोटा सा घर प्यार और विश्वास की नींव पर खड़ा था, जहां हर दिन एक नई उम्मीद लेकर आता था।